Pakistan is definitely going through a very difficult phase. It has become a cliche, but then I mean we cannot really avoid it. This is how it is. When we say peace, many people don't even know what we are talking about. It's not just the absence of war that we are referring to. In fact, absence of physical violence. Even if you don't have absence, if you don't have physical violence, even if you don't have any war going on in your society, the undercurrents, the problems that you know they exist, marginalization, discrimination, human rights violation, they all contribute in making a society violent because it's the structural violence you know that exists. And as long as you have a structural violence, you cannot really call yourself a peaceful society. Unfortunately, in case of Pakistan, I would not say that nobody has ever made any effort. People did make you know effort to bring peace, whether it was civil society or even the you know successive regimes. But then there is this element of ad hocism. So even if you you know do something, it is for that very period, as long as you are in power. As long as you are heading a department, as long as you are, you know, the head of any NGO. So even at that level, it's not something which is a, you know, a continuation. I think peace is when there is this collective sense of responsibility, collective sense of ownership, collective sense of belonging. When you think that, you know, you all, you know, own something, you all belong to this particular, you know, city or country or a town or village, then your reaction to anything that is going on would be completely different than, you know, how we usually do. There is this individualism. People do talk about consumerism, but it's not just consumerism, but it is individualism and complete lack of collective sense of belonging. So I think peace, the situation of peace in Pakistan is vulnerable. And I would say that even if we successfully, you know, manage all our military operations, whether it's on the eastern border or the western border, as long as we have the structural violence existing in our country, we won't be able to call ourselves peaceful. Academia is obviously responsible for creating narratives and new narratives. And I think the role of academia in defining peace and establishing peace in Pakistan, when it comes to Pakistan, it's crucial. But at the same time, we cannot just say that it is only academia. I mean, there has to be some sort of collaboration. ये जो ज़रूरत है इस चीज़ की कि यू नो द एकेडमिया एंड सिविल सोसाइटी शुड कोलैबोरेट एंड विदाउट दैट इट रिमेन्स आइसोलेटेड एंड इट रिमेन्स पार्ट ऑफ द बुक्स विच नॉट रियली यू नो बिकम्स प्रैक्टिकल एंड आई थिंक दिस इज वन ऑफ द वेरी अनफॉर्चुनेट थिंग दैट वी डू हैव मैनी पीपल हु हैव बीन राइटिंग presenting their views not only inside Pakistan but internationally, but they have not been able to do anything. I mean, I'm not saying that they didn't do anything, but of course it's they did play an important role in developing ideas. But then when it comes to practically implementing the ideas, they have not been able to do it just because lack of collaboration. So मेरा ख्याल है कि अगर ये एकेडमिया का जो सही इस्तेमाल है वो उसी वक्त होगा जब कोलैबोरेशन होगी. सो अगर मैं अगर एक स्ट्रक्चरल वायलेंस की बात कर रही हूँ, सो स्ट्रक्चरल वायलेंस को मैंने डिफाइन कर दिया है और उसके बाद मैंने किताब के अंदर लिख दिया है. आई थिंक इट्स नॉट रियली गोइंग टू वर्क. वी रियली हैव टू सी कि ह्यूमन राइट्स और मार्जिनलाइजेशन और डिस्क्रिमिनेशन की जो हम बात कर रहे हैं, हम क्यों कह रहे हैं कि सिर्फ फिजिकल वायलेंस को आप तलाश करें तो आप कहेंगे कि कुछ एक्शन लेना है. बिकॉज़ अगर फिजिकल वायलेंस नहीं नज़र आ रहा है, सो यू नॉट टेकिंग एक्शन.
And that is why we don't really take any preventive measures. Hamare preventive mechanism kyun nahi hai? Preventive mechanism isliye nahi hai ki hum sochte nahi hai, hum, we are always looking for physical violence. So I think academia ka jo role hai, wo important isliye hai ki wo us link ko bana sakta hai jo society mein implementation ke liye aur jo kaam jo ideas generate ho rahe hain unko ek tarike se un logon tak bhi pahuncha sake jo society mein kaam kar rahe hain. So those who are working in the field trying to create something, you know, a better situation for people, they are not really in contact with the academia. And academia is in its own circle. They are doing what they think, you know, it's good for the society. Ye separate jo cheeze chal rahi hain, inko kahin milna padega. So I think shayad isme zyada responsibility academia ke upar aati hai. और वो जो आपने सवाल पूछा है कि क्या रोल जो है तो आई थिंक इनको स्टेप ज़्यादा लेना पड़ेगा इवन इफ इट सीम्स डिफ़िकल्ट कि आप फील्ड में जाके काम आप किस तरह अपनी उसकी प्रैक्टिकलिटी देख रहे होते हैं अपने आइडियाज़ की एंड यू थिंक दैट यू कैन जस्ट राइट एंड समबडी एल्स हैज़ टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डू इट मेरे ख्याल है कुछ इसमें थोड़ा सा अपने उससे जो आपका एक बबल है उससे निकल के और कुछ चीज़ें करनी पड़ेंगी और इसलिए एम्पेरिकल रिसर्च वगैरह का जो कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ एकेडीमिया में उसका मकसद ही है ये कि यू गो आउट इन द फील्ड यू डू समथिंग चाहे वो क्वांटिटेटिव है या क्वालिटेटिव है आप कुछ सर्वेस करते हैं कुछ सवाल पूछते हैं कुछ लोगों से डायरेक्ट मिलते हैं तो जब आप उनसे डायरेक्ट इंटरेक्ट करते हैं देन यू आर डूइंग समथिंग तो मेरा ख्याल है कि ये रोल है इसके अलावा जहाँ तक इसकी एक दूसरी डायमेंशन जो मैं देखती हूँ इस वक्त ज़रूरत है दैट इज़ इन मीडिया so you do find people who claim to be expert on everything it doesn't happen that way anywhere in the world I mean in some countries it does happen that way but you know in developed countries where you do have a culture of how you really you work in this field you have to have people who are expert in that particular field तो मीडिया के अंदर भी यही एकेडीमिया से निकले हुए वो लोग जो सिर्फ अपने क्लास के अंदर एक महदूद उस पर बात करते हैं वो उधर ज़्यादा अगर एक अपना इजहार करने लगें तो वो स्पेस जो उन लोगों को मिल जाती है जो कम जानते हैं उससे ज़्यादा मतलब इन लोगों को अगर मिलेगी तो दे वुड बी इन अ बेटर पोजिशन टू एक्सप्रेस देमसेल्फ एंड टू create some sort of awareness abhi is waqt jo hamare yahan ho raha hai har ek wo mauzu jo ke maashre se taluq rakhta hai us pe wo log to baith ke baat karte hain jo acha bol sakte hain kyunki unko media ka acha bolna yani unka andaaz acha ho sakta hai but it's not necessary that they have substance in that higher education ke institution pe jab ab hamare yahan kyunki nayi debate ho rahi hai is pe aur kyunki aisi examples aa gayi hain jidhar hum ye dekh rahe hain ki ye log jo ke higher education mein ja rahe hote hain and then they somehow you know inki orientation change hoti hai aur ye in cheezon ki taraf lag jate hain ek cheez jo bahut important hai wo ye dekhne hi hai ki hum ye target kar rahe hain ki kyunki kisi bhi shahar ki wo badi university hai to uske andar padhne wala talib ilm हमें देखना ये है कि वो उस यूनिवर्सिटी के अंदर जब पहुंचा है तो उससे पहले के उसकी तालीम कहाँ पर हुई हुई थी तो अगर वो उस छोटे गांव के स्कूल सरकारी स्कूल से पढ़ता हुआ निकला था एंड इवेंचुअली एंडेड अप इन अ पब्लिक यूनिवर्सिटी तो वो होगा तो यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म लेकिन उसकी हमें पीछे जो उसका एडोलेसेंट का जो टाइम है सारा वो भी देखना ज़रूरी है कि उसने कहाँ गुजारा है सो ये जो फ़र्क है देखने के लिए कि आप ये कहते हैं कि जी IBA के अंदर कराची में ऐसे लोग मौजूद हैं या आप कहते हैं कि जी मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि इस किस्म की सोच रख रहे हैं हमें ये देखना उसी मेडिकल यूनिवर्सिटी में बहुत सारे और तालिबे इल्म भी हैं तो हमें देखना ये है कि बैकग्राउंड जो है इनका कि ये किन कॉलेज से और किन जगहों से वहाँ पहुँचते हैं
फिर उन जगहों के ऊपर जो करिकुलम है, उन जगहों के ऊपर जो मेथड ऑफ टीचिंग है, वो जाहिर है उसका बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर शहर के अंदर आप देख रहे हैं कि रिलेटिवली जिनको आप कहते हैं यू नो गुड एरियाज़, या उनका एक मिडिल और अपर मिडिल इनकम ग्रुप है, उधर से निकलने वाले बच्चे कितने आपको नज़र आ रहे हैं जो इन्फ्लुएंस हो रहे हैं एज़ कम्पेयर टू दिस ह्यूज यू नो जो बल्ब आपके पास मौजूद है, जो उन स्कूलों से निकला हुआ है जो छोटे छोटे गांव और छोटे छोटे इलाकों से निकले में, जहाँ पर आपके पास पब्लिक स्कूल है। सो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट हेयर द मदरसास, वो तो हमने एक अलग उसको रखा हुआ है कि सोच पे और उस पर इतनी पाबंदियाँ हैं या होती हैं तो इवेंचुअली वो फ्रस्ट्रेशन हमें नज़र आ जाती है, दिस इज़ अनदर थ्योरी। आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट अ सोसाइटी वेयर यू हैव दीज पब्लिक स्कूल्स, गवर्नमेंट स्कूल्स या सेमी प्राइवेट स्कूल्स, या बहुत छोटे प्राइवेट स्कूल जो हैं जो बहुत कम फीस पे लेकिन छोटे छोटे इलाकों में हैं, उनके अंदर वो सारे के सारे जो करिकुलम अडॉप्ट किया हुआ होता है वो एक उसमें सवाल पूछने की गुंजाइश तो है ही नहीं। उसके अंदर तो जो पढ़ा दिया वो वहाँ तक है, उसके बाद आप वहाँ से निकल जाते हैं। सो व्हाट वी हैव टू सी कि हम ये बात जो बार बार कर रहे हैं, मेरे ख्याल है हमारी डायरेक्शन गलत इस सेंस में जा रही है, और वी आर वेस्टिंग आर एनर्जी एज ए नेशन ऑल्सो कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये क्यों हो रहा है। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये हो रहा है क्योंकि समथिंग वॉज रॉन्ग बैक देन, जिधर से ये बच्चे आ रहे हैं, ये पहुँच रहे हैं। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कोई सिर्फ ओ लेवल्स के बच्चे वो ए लेवल्स करके नहीं पहुंच रहे हैं, कुछ पहुंचते हैं डेफिनेटली, लेकिन मेजॉरिटी किधर से आ रही है। तो आपका जो मेन स्ट्रीम करिकुलम है, मेन स्ट्रीम एजुकेशनल एजुकेशन वही है, वहाँ सही होगी चीज़ तो यूनिवर्सिटी में भी ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी। तो ये लैक ऑफ टॉलरेंस और इस किस्म की जो चीज़ें हैं, मेरा ख्याल है ये एक वो जो जिसको ये मॉब मेंटेलिटी भी हम इसे इसको हम पढ़ते भी हैं और इसकी बात भी करते हैं, उसके बाद रियलाइजेशन होती है कि कुछ गलत कर दिया है या कुछ गलत हो गया है। बट वंस यू फाइंड समथिंग, ये जो एक इमोशनल मोबिलाइजेशन ऑफ मासेस है, अनफॉर्चुनेटली ये बहुत आसान हो गया है हमारे यहाँ काम, कि आप इन लोगों को इमोशनली मोबिलाइज कर सकते हैं बड़ी आसानी से किसी एक इशू के ऊपर। और इसकी इसकी वजूहात मेरा ख्याल है डेप्थ की कमी भी है, जो पढ़ाया जाता है बहुत सरसरी तरीके से पढ़ा दिया जाता है, जिसको इन्होंने इम्तिहान के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करनी है, बट द रियल नॉलेज वे द डिस्कशन। देखें, कॉन्फिडेंस आप स्टूडेंट को देंगे, इंगेज करेंगे, उसकी शख्सियत बहुत मुख्तलिफ तरीके से उसकी ग्रोथ होगी। हमारा हर बच्चा जो है वो अगर अनफॉर्चुनेटली अगर वो एक खौफ के असर में बड़ा होता रहा तो वो उसका इजहार फिर मुख्तलिफ तरीक़ों से करेगा जहाँ मौका मिलेगा। मुसलसल सप्रेस अगर स्कूल में, कॉलेज में, मदरसे में या घर में किया जाता रहेगा तो जब सड़क पे उसे मौका मिलेगा वो पत्थर मारेगा। सो दिस इज़ वॉट इज़ हैपनिंग। आप कॉन्फिडेंस देते हैं बच्चे को क्लासरूम के अंदर टू एक्सप्रेस, उसकी अप्रिसिएशन होती है और उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, वो सड़क पे जाके सोचेगा, वो रैशनल थिंकिंग या क्रिटिकल थिंकिंग की जो हम बात कर रहे हैं, व्हाई आई एम डूइंग दिस, क्या फ़ायदा होगा, क्यों नहीं होगा, वो बच्चा ये नहीं सोच रहा जो आपकी मेजॉरिटी है 70-80%, वो ये सोच रहे हैं कि मुझे मौका कब मिले कि मैं वो स्कोर सेटल करूँ जो मेरे साथ किया जाता है। इस आई थिंक इसका ताल्लुक इस चीज़ से है, सिर्फ आइडियोलॉजी को कह देना कि क्योंकि कुछ लोगों के पास पावर है या कुछ लोग इस चीज़ को या स्टेट परहैप्स एक ख़ास तरीके से लोगों में अपने ख्यालात पहुंचाना चाहती है या उसको सपोर्ट करती है तो इसलिए ऐसा हो रहा है, मेरा ख्याल है जो जो एक ओवरऑल सोशल बिहेवियर है उसका नतीजा इनटॉलरेंस में ज़्यादा है, बजाय आप सिर्फ सिर्फ हुकूमत की बात करें या स्टेट की बात करें। आई थिंक when you talk about the future of peace in Pakistan, I'm not really, I do hope that young people would take initiatives, and they'll continue to take initiatives despite the fact, despite all odds, and despite the fact that there are so many things that would try to create obstacles in their way.
The future is definitely, I'm an optimist, so I would say that there would be, you know, a time that when people would start thinking that they really have to come out of this, their silent mode. ये जो खामोश रहना है ना, मैंने एक कुछ अरसे पहले एक पेपर लिखा था, दैट रिसर्च पेपर इज स्टिल देयर, वेब पे आप देख सकते हैं, कल्चर ऑफ वायलेंस वर्सेस कल्चर ऑफ साइलेंस. और वो ये पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ पीस के जो जर्नल है उसके अंदर आया था कि जो कल्चर ऑफ वायलेंस है उसको स्पेस क्यों मिल रही है. उसको स्पेस इसलिए मिलती है कि जाहिर है हमारा कल्चर ऑफ वायलेंस हमने जो डेवलप कर लिया है, और उसकी वजह से हम फिर बहुत सारे वो लोग जो हु डू नॉट रियली सपोर्ट दोस आइडियाज़, मगर वो खामोश रहते हैं, तो जाहिर है दूसरे साइड को मौका मिल जाता है. पाकिस्तान के अंदर मेरे ख़्याल है कि जो अब मैं इस पर आई थिंक आई वुड बी आई मीन आई वोंट माइंड क्रिटिसाइजिंग द सक्सेसिव रेजिम्स जो इस्तेमाल करते रहे हैं रिलीजन को. जितना आप अकोमोडेट करेंगे मज़हब को, उतना, और वो कोई सा भी हो, चाहे वो अभी आपने देवबंदी इसको करते रहे, उसके बाद आपको इस किसी और के लिए जगह दे दें, आप जब तक मज़हब को इस्तेमाल करेंगे उस वक्त तक आप जो बहुत बड़ी तादाद है लोगों की, उन सब को आप एक जैसे हुकूक नहीं दे सकते, क्योंकि यू आर prioritizing you know a community against others, you're giving priority to them, unka wo hona ya unka wo manna jo hai wo, that is more, you know, that makes them more loyal, a good citizen. Agar wo uski shanakht ban jati hai to phir dusre tamam jo hain wo disadvantage pe rehte hain. To Pakistan ke andar hame hope ki isme iske peace ke ke liye hope karna koi aisi cheez nahi hai ki wo aisa kabhi nahi hoga, and bahut zyada pessimist ho ke hum is baat ko soche. The only thing I think it's very much a political issue still. So agar peace ka society mein us level pe establish hona bhi hai, as I said in my previous you know रिस्पॉन्स कि बहुत सारी चीज़ें सोशल बिहेवियर पे डिपेंड करती हैं, और सोशल बिहेवियर जो हमारा बन रहा है वो अनफॉर्चुनेटली हमारे अपने वैल्यूज़ वगैरह से नहीं बन रहा है, वो बहुत ज़्यादा पोलिटिसाइज है. सो इवन आर सोशल बिहेवियर इज़ पोलिटिसाइज, इट्स नॉट जस्ट द पोलिटिकल बिहेवियर. तो द पोलिटिसाइजेशन ऑफ दिस होल सोसाइटी, उसकी वजह से हमारी कई वो चीज़ें जो शायद हम जनरेशन से अगर देखते हैं तो हमारी वैल्यूज़ का हिस्सा थी, और उसने एक बैलेंस रखा हुआ था. ये इंटॉलरेंस की बात हो रही है, ये और ये ख़त्म हो गया है. ये सारा सारा जो आपका सिस्टम ब्रेक हुआ है वो इस वजह से हुआ है, टू मच पॉलिटिक्स इन एवरीथिंग. इट्स दिस पोलिटिसाइजेशन ऑफ रिलीजन जो है, इसने आपकी हर उस चीज़ को एक इमोशनल इशू बना दिया है. सो व्हेन इट बिकम्स एन इमोशनल इशू, देन यू आई मीन यंग पीपल दे फाइंड इट डिफ़िकल्ट टू रिजिस्ट, क्योंकि एक तो इमोशन आ गए, ऊपर से आपका मज़हब आ गया उसमें, उसके साथ ये पूरी, तो ये जो आपका बिहेवियर है वो सारा उस पर बेस कर जाता है. सो यू बिकम इंटॉलरेंट, और ये कंटिन्यूएशन जो है, चाहे वो सड़क पे एक एक्सीडेंट से लेके और ब्लैस्फेमी के इशू तक पे पहुंचती है, जिनमें कोई सिमिलैरिटी नहीं है अगर उनकी अहमियत के लिहाज से हम देखते हैं, कहाँ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से बातें, और कहाँ एक छोटा सा या कोई आपका अपना स्कफल हो जाती है किसी बात पे. मगर जो रिएक्शंस हैं हमारे, कि अगर रोका ना जाए तो वो वहाँ पे भी कत्ल कर दें गाड़ी मारने पे या किसी और चीज़ पे, तो ये जो रिएक्शंस हैं, दिस लैक ऑफ टॉलरेंस और एक पेशेंस, मेरे ख़्याल है यंग पीपल आर रियली यू नो दे फाइंड इट डिफ़िकल्ट टू रियली सी द डिफरेंस इन चीज़ों के दरमियान में, और कहाँ पे किस तरह रिएक्ट करना है, और उसकी वजह से आपके पूरी सोसाइटी के अंदर नज़र आ. लेकिन वही बाद में दोबारा कहूँगी कि अगर स्टेट लेवल पे ये अकोमोडेशन जो है ये बिल्कुल ख़त्म कर दी जाए, या एक पॉलिसी इस तरह हमारे पास आ जाए कि हमने एटलीस्ट रिलीजियस ग्रुप्स जो हैं उनको अकोमोडेट नहीं करना है,
तो मेरा ख्याल है इसका बहुत फ़र्क पड़ेगा, इसका आपकी सोसाइटी पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। अभी सिर्फ आपने अगर इफ़ यू हैव अ सर्टेन अटायर, इफ़ यू हैव अ सर्टेन यू नो यू बिलोंग टू अ सर्टेन ग्रुप, आप बहुत इज़्ज़तदार हैं माशरे के अंदर। तो ये कहाँ से ये वाली इज़्ज़त आ गई है लोगों के अंदर कि आपने इसको सिर्फ वो टैग लगाना है एंड देन यू बिकम समथिंग। दिस ये तो वही बात है कि जिस तरह सवात के अंदर या दूसरे इलाकों के अंदर, जस्ट बिकॉज दोज वेरी यंग बॉयज़ दे वांटेड टू फील एम्पावर्ड, उन्होंने ज्वाइन करना शुरू कर दिया था कि अगले दिन उसी सड़क पे उन्हीं दुकानों के सामने वो क्लैशन कोफ ले के और उस ट्रक पे गुजरेंगे जिस पे एक ग्रुप तालिबान का बैठा है। तो दैट वुड बी यू नो दे वुड बी समथिंग। सो फ्रॉम नथिंग टू समथिंग, इट्स मेकिंग ऑल दीज पीपल टू यू नो गो देयर। तो मेरा ख्याल है इसकी अगर इसकी वैल्यू ही ख़त्म कर दी जाए, दैट यू नो बाई ज्वाइनिंग दीज थिंग यू आर नथिंग। स्टेज पे बैठे हुए बहुत सारे मौलवी हजरात जो हैं, अगर वो वाकई आलिम हैं तो उनकी अहमियत है, अदरवाइज जस्ट बींग यू नो एसोसिएटेड विद एन ऑर्गेनाइजेशन, यू नो इट डजेंट गिव यू एनी इंपॉर्टेंस। तो आधी फौज तो वहीं से ख़त्म हो जाएगी जस्ट बिकॉज यू थिंक दैट यू आर यू नो यू बिलोंग टू जमीयत उलमाए इस्लाम और जमात इस्लामी और यू नो और फॉर दैट मैटर ये तो पोलिटिकल पार्टीज़ हैं जो वैसे ग्रुप्स हैं इस्लाम मजहबी ग्रुप्स। आप ये फील करते हैं कि जी मैं इस पर्टिकुलर ग्रुप का हूँ तो मैं अब कुछ हूँ, ये चीज़ ख़त्म हो जाती है ओनली योर नॉलेज, तो फिर आधी से ज़्यादा कौम तो वैसे ही वापस अपने उस पर चली जाएगी जो उनका असल काम है। यू कैन नॉट जस्ट से दैट यूनिवर्सिटी वुड ऑल यूनिवर्सिटीज़ वुड सडनली यू नो स्टार्ट प्रोड्यूसिंग यू नो द बेस्ट माइंड्स और जो के पीस के बारे में उस तरीके से सोच रहे होंगे, जो जहाँ से जिस तरीके से आपके पास आपके मुल्क का जो निज़ाम है उससे आ रहे हैं उसी ही निज़ाम के अंदर मुख्तलिफ सोच रखते हुए लोग आएंगे। नाउ द थिंग इज़ दैट डाइवर्सिटी और डिफरेंट आइडियाज़ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर होते हैं, बट कैंपसेस आर इम्पॉर्टेंट नॉट ओनली, आई मीन आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द क्लासरूम्स इन द यूनिवर्सिटी, दे आर देयर फॉर फॉर्मल लेक्चर्स एंड ऑल, बट द कैंपस लाइफ इज़ समथिंग विच इज़ यू नो विच प्रोवाइड्स एन अपॉर्चुनिटी टू स्टूडेंट्स टू यू नो टू इंटरैक्ट टू टॉक अबाउट सर्टेन थिंग्स विच दे डू नॉट नॉर्मली टॉक इन द क्लास। तो मेरा ख्याल है यूनिवर्सिटी की वो जो इन्वायरमेंट है वो स्कूल और कॉलेज के जो एक ओवरऑल जो एक सिस्टम होता है उससे इसलिए मुख्तलिफ हो जाती है बिकॉज इट प्रोवाइड्स यू दैट कैनवस वेयर यू कैन रियली प्ले विद ऑल सॉर्ट्स ऑफ कलर्स। आपकी वो बहुत सारी सोच, वो बहुत सारी चीज़ें जो आप उस वक्त नहीं कर पा रहे होते या बोल पा रहे होते वो आप उधर कह पाते हैं। अगेन आई वुड से दिस डज नॉट मीन दैट यू डू दैट इन द क्लासरूम्स, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर अभी भी क्लासरूम्स हर हर यूनिवर्सिटी वो मौका नहीं देती और क्लासरूम्स स्टिल दे आर स्टिल क्वाइट कंट्रोल्ड। तो उसमें जो आपका कोर्स इंस्ट्रक्टर है वो उसी तरीके से कंट्रोल कर रहा होता है, बट देर आर सर्टेनली मैनी यूनिवर्सिटीज़ वेयर दिस कल्चर ऑफ एक्सप्रेशन ऑफ देयर आइडियाज़ यू नो इज़ इनक्रेज। लेकिन उसके बियॉन्ड क्लासरूम के बाहर जो कैंपस लाइफ इट्सेल्फ है, आई थिंक दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट दैट द क्लासरूम। तो हम करिकुलम की बात तो कर लेते हैं और उसके अंदर जो चेंजेस हैं वो भी हम बता सकते हैं, दैट विल डेफिनेटली मेक अ डिफरेंस, बट आई एम मोर इंटरेस्टेड इन दैट कि वो उस कैंपस लाइफ के अंदर वो क्या सीख रहा है। सो व्हेन वी टॉक अबाउट द यंग जनरेशन ऑफ 60s एंड 70s, वो क्यों हमें उस वक्त यूनिवर्सिटी के अंदर मेच्योर नज़र आते थे अगर हम अभी के बच्चे की यूनिवर्सिटी के अंदर देखते हैं, बिकॉज आई थिंक डिस्पाइट ऑल ऑड्स उस वक्त जो भी रिस्ट्रिक्टेड आपके फैसिलिटीज़ थी मुल्क के अंदर, मगर वो जो एक एक स्पेस प्रोवाइड थी कैंपस में वो उनको मैच्योरिटी की तरफ लेके जाती थी, और दोनों साइड राइट और लेफ्ट के आइडियाज़ जो थे वो बहुत एक ख़ास लेवल पे उनकी उनके इंटरेक्शन होता था, और उसने उन लोगों को जो मैच्योरिटी उनमें दी वही लोग हमें अब अगर अच्छे लिखने वाले या बहुत अच्छा कोई शायर या पेंटर या और बड़ा वकील हमें नज़र आता है जिसने 60s 70s में पढ़ा था, यू कैन सी अ मार्क डिफरेंस। उसने पब्लिक यूनिवर्सिटी में पढ़ा था या वो उसी ज़माने से निकले हुए लोग थे, लेकिन वो जो जगह प्रोवाइड हुई थी, तो मेरा ख्याल है कैंपस जो लाइफ है जो उसके अंदर इनका इंटरेक्शन है, इनको जो स्पेस है,
चाहे वो डिबेट के कंपटीशन से लेके या और मुख्तलिफ किस्म के जो इंटरेक्शन होते हैं, ये अगेन फिर वही बात आती है, इसको डीपोलिटिसाइज करने की भी ज़रूरत है विदाउट हैविंग स्टूडेंट यूनियंस इन द यूनिवर्सिटी. आपके पास स्टिल वो पोलिटिसाइज ही होता है. सो वो कोई एक जमात का इन्फ्लुएंस होता है या दूसरी का होता है, उसकी किसी ना किसी तरीके से उसको थोड़ा सा अगर एक इंगेजमेंट का लेवल अगर बढ़ जाए, बजाय इसके कि वो जलसे हो रहे हैं, उसके बजाय ये एक्टिविटीज़ जो हैं, चाहे वो डिबेट्स हैं या कुछ और किस्म के शायरी के मुशायरे जो होते हैं या और किस्म के इंटरेक्शन हैं, आई थिंक अगर ये कल्चर, और कुछ हद तक होता भी है, ये है कुछ हद तक, तो यूनिवर्सिटीज़ का जो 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 प्लेटफॉर्म है वो ये प्रोवाइड कर सकते हैं. अभी आपने ज़िक्र किया था कि जैसे आप अपने इदारे की बात कर रहे थे कि लोग जगह चाहते हैं कि प्लेटफॉर्म हो कि हम बात कर सकें, कुछ यू नो सोशल स्पेस, और यहाँ नहीं नज़र आती हैं मुल्क के अंदर, तो यूनिवर्सिटी कैंपसेस ही तो वो सोशल स्पेसेस प्रोवाइड करते थे और करते हैं उन उन मुल्कों में जो जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं, जिधर ये जेनरेट होते हैं न्यू आइडियाज़, जिधर बैठ के लोग इनफॉर्मली बहुत सारी बातें कर लेते हैं. उस कल्चर को आप जितना कंट्रोल करेंगे, और ये अनफॉर्चुनेटली जो आपके 80s के ऑनवर्ड जितना कुछ कंट्रोल हुआ और एक कंट्रोल्ड किस्म का मैनेज्ड जो आपने एक एनवायरनमेंट देना था इस उम्र के लोगों को, जिधर थोड़ा सा उन पर आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए था, उसने ज़्यादा ख़राबी पैदा की है मेरा ख्याल है. सो यूनिवर्सिटीज़ कैन डेफिनेटली बी यू नो कैन दे कैन डेफिनेटली प्ले अ वेरी वेरी कंस्ट्रक्टिव रोल, सिवाय इसके कि हम इसका फोकस जो है ना सिर्फ क्लासरूम से कैंपस पे ले आएँ. किसी भी लेवल पे, तो एज अ नेशन डू वी लैक द क्रिटिकल थिंकिंग एटीट्यूड ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग, इफ यस व्हाट टू डू अबाउट इट. क्रिटिकल थिंकिंग तो ज़ाहिर है लिंक है विद एजुकेशन, और एजुकेशन नंबर वन एजुकेशन, और दूसरा ये जो रैशनल अप्रोच है. मज़हब का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपकी एक जो एक सोच का जो सिस्टम है जो अल्लाह ताला ने बनाया है उसको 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 ख़राब कर देता है. इसीलिए ख़ुद मज़हब में भी कहा गया है कि एतदाल रखें, हद से ज़्यादा इसमें घुसने की ज़रूरत नहीं है, और ना ही हर शख्स इस काबिल है कि वो उस लेवल पर अल्लाह की बताई हुई उन चीज़ों तक पहुँच सके. वो कुछ ही लोगों का काम है, वो चंद ही हैं दुनिया में जो उस लेवल पे पहुंच जाते हैं कि जहां हम उनको आलम फाजिल कहते हैं और उनसे कुछ सीखते हैं. यहाँ हर शख्स ने जो है वो ये उठा लिया ज़िम्मेदारी कि वो बेहतरीन मुसलमान है, और वो बेहतरीन तरीके से जो बात कह रहा है वो सिर्फ वही बता सकते हैं और दूसरे उसको कबूल करें. तो मेरा ख़्याल है कि ये जो टू मच रिलीजन हैज़ रियली मेड देम ब्लाइंडली यू नो फॉलो एनी थिंग दैट इज़ बींग प्रजेंटेड टू दैम, और उसकी वजह से उनकी वो जो एक रैशनल थिंकिंग या रैशनल अप्रोच होती है टूवर्ड्स लाइफ, कि जिसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें इन तुम्हें इंसान बना के भेजा ही इसी लिए गया है कि कुछ एफर्ट करो, कुछ अपना दिमाग इस्तेमाल करना है तो भेजा है ना, वरना तो वहीं बैठे रहते और वहीं सब कुछ हिसाब किताब हो जाता. सो आई थिंक हमारे पर्टिकुलर केस में पाकिस्तान की, क्योंकि हम सिर्फ बात कर रहे हैं ख़ास तौर पर 80s ऑनवर्ड, आई एम नॉट रियली अगेंस्ट एनी ग्रुप के वो अगर अपना काम करते हैं, मगर अगर हद के अंदर होती है. तबलीग का निज़ाम शुरू हुआ तो बिल्कुल अपने एक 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 नॉर्मल ज़िंदगी से हटा के उनको एक ख़ास उस पर बिठा दिया कि आप अपना वक्त गुजारेंगे तो आप अल्लाह के ज़्यादा करीब हो जाएंगे. उसका नतीजा ये निकला कि बहुत बड़ी तादाद में वो तमाम लोग भी जो किसी भी किसी तरह अपने घर से भागना चाहते थे या तालीम से भागना चाहते थे या काम से भागना चाहते थे, दे स्टार्टेड जॉइनिंग दिस दिस ग्रुप, और वो 40 दिन गुजार रहे हैं या 3 महीने गुजार रहे हैं, एंड देन दे कम बैक एंड देन अगैन दे गो. तो इससे, और ये बहुत बहुत बड़ी तादाद में हुआ है, इट्स नॉट ए मैटर ऑफ समथिंग. इस चीज़ ने ये जो एक बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं हैवी डोजेज ऑफ रिलीजियोसिटी,
इसने मेरा ख्याल है कि जो एक सोच का एक एक जो एक नॉर्मल एक मैकेनिज्म होता है उस पे असर डाला है. मज़हब और साथ साथ दुनिया में जो जिम्मेदारी आप पे वो आप पे दी गई है उससे भाग के और मज़हब में पनाह हासिल करना क्योंकि आप उसको फेस नहीं कर सकते या नहीं करना चाहते, इसकी वजह से हमारे यहाँ एक ब्लाइंड फॉलोइंग जो है उन उन लोगों की जो भी जिस सेक्ट से ताल्लुक़ रखता था शुरू हो गई. और फिर उसको उसका नतीजा आपने ये देखा है कि लोग क्रिटिकल थिंकिंग तो उस वक्त आएगी ना जब आपको अपने ऊपर एतमाद होगा. नंबर वन दैट यू आर आस्किंग अ क्वेश्चन बिकॉज इट मेक्स सेंस, यू नो यू आर कॉन्फिडेंट दैट यू नो योर क्वेश्चन वुड ऐड टू द एग्जिस्टिंग नॉलेज. आपके अंदर ये श्योरिटी है कि आप ये पूछ रहे हैं, यू आर रेजिंग योर हैंड एंड यू आर आस्किंग अ क्वेश्चन बिकॉज यू थिंक दैट इट हैज़ नॉट बीन आंसर्ड एंड दैट अन आंसर्ड थिंग इज़ रियली क्रिएटिंग अ प्रॉब्लम. जब आपका ब्लाइंड फेथ है और आप उसको फॉलो कर रहे हैं जो पीर साहब कहीं बैठे हैं या मुफ्ती साहब कहीं बैठे हैं, हु एवर, अगर उस पर आपने इल्म के बगैर एक सिर्फ भागने का एक रास्ता बना लिया है उसे पनाह हासिल करने का, तो फिर आप किस तरह सवाल करेंगे. तो मेरा ख्याल है क्रिटिकल थिंकिंग इस वक्त एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम अगर आप पाकिस्तान में सोच रहे हैं, यकीनन कुछ लोग मौजूद हैं जो सोचते हैं मगर मेरा ख्याल है वो तकलीफ़ में है क्योंकि मेजॉरिटी इज़ स्टिल यू नो नॉट रेडी फॉर दैट. इंसिडेंट्स ऑफ वायलेंस एंड हेट, मतलब अगर ऑलरेडी इफ़ दे कम अक्रॉस विद समथिंग तो वो तो फिर ऑब्वियसली जो उस वक्त एक रैशनल अप्रोच हो सकती है अपने आप को बचाना और अपने आप को उसके अंदर शामिल नहीं होने, मगर अगर कोई चीज़ उससे पहले हो रही है दैट दैट कैन लीड टू वायलेंस, सो यू नो दैट समथिंग इज़ ब्रूइंग अप और मोबिलाइज किया जा रहा है किसी इशू के ऊपर और उसमें जज्बाती तौर पर लोगों को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व किया जा रहा है, आपने सिर्फ बैठ के ये सोचना है कि इसका जो नतीजा है वो अगर किसी की जान आप लेकर वो हक़ पूरा हो जाएगा जिसके लिए आपको मोबिलाइज किया जा रहा है तो फिर तो आप उसके अंदर जाएंगे. लेकिन अगर आप थोड़ी देर बैठ के सोचेंगे तो वो एक कत्ल मज़ीद कई आगे विक्टम्स बनाएगा और इस तरह इट्स अ नेवर एंडिंग प्रोसेस ऑफ वायलेंस इन योर सोसाइटी. तो मेरा ख़्याल है कि यूथ की जहाँ तक बात है कि वो सोचने की ये सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं उसी से जो मैंने पहले बातें की हैं कि अगर वो उनको लीड करने वाले या जिन ग्रुप्स के साथ वो ताल्लुक़ रखते हैं उनको अगर वो ब्लाइंडली फॉलो करते रहेंगे तो यही होगा. इसका एक सिर्फ थोड़ा सा मेरा ख्याल है मीडिया इसमें थोड़ा सा रोल, ये अगेन इट साउंड्स लाइक अ क्लिशे मगर मीडिया डेफिनेटली इसके अंदर कुछ रोल कर सकता है. लेकिन अभी इस वक्त हमारे साथ ये होता है कि हम एक ख़बर भी सुनते हैं तो उसके अंदर इतनी उसको सेंसिटाइज किया हुआ होता है कि वो एक आम आदमी भी बैठा हुआ जो है वो जज्बातियत का शिकार हो जाए और सड़क पे निकल जाए. तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा अगर इस पे काम किया जाए दोज़ हु आर इन्वॉल्व इन दीज एफर्ट्स चाहे वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं या और दूसरे इदारे हैं, अगर वो फोकस उनका इनफैक्ट मेरा ये ख्याल है कि ये थोड़ा और रिगरस तरीके से कोऑर्डिनेशन बिटवीन दोज ऑर्गेनाइजेशंस एंड मीडिया, वो मीडिया का अपना काम नहीं होगा क्योंकि वो ख़ुद नहीं करेंगे, दे वॉन्ट टू मेक मनी, ये इदारे ही उनको देंगे बना के जो के नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन सिविल सोसाइटी लेवल पे हैं, कि पैगाम को पहुंचाना जो है कि आपका रिएक्शन बग़ैर जज्बाती हुए भी वज़न रख सकती है आपकी बात. तो मेरा ख़्याल है कि यही मैसेज इनके लिए इम्पॉर्टेंट है. इट्स नॉट नेसेसरी दैट यू आई मीन दैट यू शुड इंट्रोड्यूस अ सेपरेट करिकुलम और अ सेपरेट कोर्स विद द नेम ऑफ पीस और पीस एजुकेशन और पीस स्टडीज. इवन इफ यू आर टीचिंग सोशियोलॉजी सिविक्स योर यू नो लिटरेचर आर्ट, उसके अंदर जो आप आइडियाज़ दे रहे हैं जिन चीज़ों को आप ऑब्जेक्ट जो उसके अंदर दिखा रहे हैं वो पीस के हैं या वो जो एग्ज़ाम्पल्स आप कोट कर रहे हैं वो मज़हब के हवाले से नेगेटिव है कुछ या जंग की तरफ है. इसकी बहुत सिंपल सी मिसाल है, हम कई दफ़ा ये बातें पहले भी लिख चुके हैं और कर चुके हैं
कि ग्लोरिफिकेशन ऑफ वॉर, तो अगर आपने हीरो बताना है तो ज़रूरी है कि वही शख्स को आप उसमें दिखा दें कि जी लॉयल पेट्रियाटिक हीरो जो होता है वो वही होता है जो वो जो फौजी वर्दी पहना हुआ होगा या जिसने, और अगर उससे भी पीछे बल्कि और पीछे चले जाएं, नॉट नेसेसरली सिर्फ आपका अपना है मुल्क का फौजी, बल्कि हिस्ट्री के अंदर जो मौजूद लोग थे, जो वॉरियर्स थे, आपने उनको दिखा दिया कि हीरो ये होता है, वाई नॉट एधी की शक्ल दिखा दें आप या किसी और शख्सियत की दिखा दें कि ये हीरो भी होता है, तो ऑटोमेटिकली पीस जो है आप इसमें पढ़ाने लगेंगे।